हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे आज के छोटे से और प्यारे से मिनी ब्लॉग में। और मैं काट रही हूँ कुट्टी। पूरी एक बिटकी ला रखी है मेरी घास की। ले धड़ाधड़ कुट्टी काटने में लगी हुई हूँ और सोच रही हूँ कि मैं इस वीडियो बना रही हूँ तो इसको अपलोड करूँगी और अपने यूट्यूब के दोस्तों से बोलूँगी कि यार मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ज़रा, मेरे व्यूज़ भी तो बढ़े। और सोचते मेरी पूरी गड्डी कट गई कुट्टी की, मतलब घास की। पूरी कुट्टी काट ली मैंने। और तब यहीं पर अपने वीडियो का अंत करती हूँ, क्योंकि अब ज़रा दूध भी निकालना है गायों का, उनको घास घूस भी देना है, वो तो भीतर भी बंधना तब। तो चलो तब वीडियो तो यक में एंड कर दो हम। बाय बाय। प्लीज़ चैनल को ज़रा सब्सक्राइब कर दिया हाँ।